नमस्ते। मैं राम प्रसाद शर्मा आपको असाध्य खांसी के बारे में एक नुस्खा बता रहा हूँ। वो ये है कि बासावले के 2-2 चम्मच सुबह, शाम और रात्रि चाय के साथ लें, खांसी में आराम आएगा। इसके साथ ही बासामृत हर्बल वैद्यनाथ की दवाई, इसके 2-2 चम्मच 2 टाइम सुबह शाम गर्म पानी में मिला करके पिएं। और तीसरा खदरा आदि पट्टी दिन में 8 गोलियाँ, 2 सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम, 2 रात्रि मुंह में दबा करके चूसें। आपको तीसरे दिन फ़ायदा मालूम होगा। बहुत अचूक नुस्खा है, आजमा करके देखें।